हेलो दोस्तों, ये टोरेक्स कफ सिरप है 100 ml का, जो कि एडल्ट के लिए आता है। मतलब कि बच्चे नहीं ले सकते इसका। सूखी खांसी है, गीली खांसी के लिए आता है। जैसे इस पर लिखा हुआ है, इसका MRP 126 रुपीज़ है। टर्की कंपनी का है। अच्छी सिरप है खांसियों के लिए। ड्राई कप है, इसमें लिखा हुआ है, देखिए। वीपिंग कप, क्रोनिक कप्स, स्मोकर्स एंड पोस्ट सर्जिकल कप के लिए है। अच्छी कप सिरप है, इसको आप यूज कर सकते हैं आजकल के मौसम के अनुसार। ऐसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसको लिया कीजिए। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।